लेक्चर में हम इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री के इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड और सेल वोल्टेज को देखेंगे। सो नाउ लेट अस टेक द कॉन्सेप्ट ऑफ इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। तो फॉर एग्जांपल अगर हम एक कंटेनर लेते हैं, इसमें हम किसी मेटल के सॉल्ट को डाल देते हैं। फॉर एग्जांपल इसमें मैं डालता हूँ जिंक सल्फेट। अब ये सॉल्ट ऐसा है कि जो हमारे पास डिज़ोल्व होता है या डिसोसिएट होता है, तो जिंक सल्फेट डिसोसिएट हो जाता है इनटू जिंक एंड सल्फेट आयंस। अब अगर मैं इस सॉल्यूशन के अंदर इसी मेटल का, जिसका मैंने सॉल्ट लिया है, उसी मेटल का इलेक्ट्रोड डाल देता हूँ, यानी जिंक का इलेक्ट्रोड डाल देता हूँ, तो अब हमारे पास एक पोटेंशियल सेटअप होगा इस कंटेनर के अंदर। नाउ ये पोटेंशियल क्या होगा, तो हमारे पास जो जिंक मेटल है इसके एटम्स की टेंडेंसी हो सकती है कि ये हमारे पास जिंक की एटॉमिक फॉर्म से 2 इलेक्ट्रॉन्स लूज़ करें और कन्वर्ट हो जाएं इनटू Zn2+ आयंस। या जो हमारे पास ये जिंक के आयंस हैं जो सॉल्ट से बने हैं, इनकी टेंडेंसी हो सकती है कि ये हमारे पास क्या करें, 2 इलेक्ट्रॉन्स को एक्सेप्ट करें और हमारे पास कन्वर्ट हो जाएं इनटू मेटल जिंक। सो इसका मतलब ये है कि जब हम एक सॉल्ट की सॉल्यूशन के अंदर उसी मेटल का हम इलेक्ट्रोड पुट इन करते हैं, तो उस सॉल्ट के आयंस और सॉलिड मेटल के दरमियान एक पोटेंशियल सेटअप होता है। अब हमारे पास या तो आयंस की टेंडेंसी है कि वो मेटल में कन्वर्ट हो जाएं, या तो मेटल की टेंडेंसी है कि वो आयंस में कन्वर्ट हो जाए। सो इस पोटेंशियल को हम कहते हैं इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। नाउ हम जो यूजुअली पोटेंशियल मेजर करते हैं, दैट इज स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल की ये कंडीशंस हैं कि हम जो मेटल का सॉल्ट लेंगे उसकी कॉन्सेंट्रेशन होनी चाहिए 1 मोलर। हम जो प्रेशर यूज़ करेंगे वो होना चाहिए 1 एटमॉस्फेयर्स, और जो हम टेम्परेचर यूज़ करेंगे दैट इज़ इक्वल टू 298 केल्विन्स। So standard electrode potential is the potential set up when a metal is dipped in 1 molar solution of its own ions at 298 Kelvin and 1 atmosphere pressure. Now जब हम किसी मेटल के साथ ऐसा करेंगे और जो पोटेंशियल सेटअप होगा, तो उस पोटेंशियल का हमें पता नहीं चलेगा जब तक हम इस मेटल को एक्सटर्नली किसी ऐसी चीज़ के साथ कनेक्ट ना कर दें जो इसका सर्किट पूरा करे और हमारे पास पोटेंशियल मेजरमेंट कॉज करे। तो जब कभी हम एक मेटल को 1 मोलर सॉल्यूशन ऑफ इट्स ऑन आयंस में डालेंगे, तो आयंस और मेटल के दरमियान एक पोटेंशियल सेटअप होगा, लेकिन उस पोटेंशियल को तब तक मेजर नहीं किया जा सकता जब तक मेटल की स्ट्रिप का सर्किट कंप्लीट ना हो। सो उसके लिए हम यूज़ करते हैं SHE, स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड। नाउ लेट्स मूव टुवर्ड्स स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड। सो नाउ व्हाट इज़ प्रेजेंट इनसाइड द स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड। तो स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड के लिए हम क्या करते हैं, हाइड्रोजन का कोई ऐसा सॉल्ट या कोई ऐसा कंपाउंड लेते हैं जो फुली आयोनाइज करे। तो वी टेक 1 मोलर HCl बिकॉज HCl इज़ अ स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट। तो HCl डिसोसिएट होके हमें देगा H+ आयंस एंड Cl- आयंस। अब हाइड्रोजन के अंदर इशू ये है कि हमने हाइड्रोजन का इलेक्ट्रोड यहाँ पे डालना है, लेकिन हाइड्रोजन गैशियस है तो इसका इलेक्ट्रोड डालना मुश्किल है। सो हम क्या करते हैं इसके लिए कि हम एक ट्यूब लेते हैं लाइक दिस। अब इस ट्यूब के अंदर हम एक प्लाटिनम की वायर डालते हैं और एक प्लाटिनम की प्लेट रखते हैं। सो दिस इज़ प्लाटिनम प्लेट एंड दिस इज़ प्लाटिनम वायर। अब इसके अंदर हाइड्रोजन लाने के लिए हम यहाँ से हाइड्रोजन गैस को बबल इन करते हैं। तो हमारे पास टेस्ट ट्यूब से हाइड्रोजन गैस बबल इन हो के नीचे प्लाटिनम वायर और प्लाटिनम प्लेट के साथ कांटेक्ट में आती है। तो प्लाटिनम वायर या प्लाटिनम प्लेट का क्या काम है कि ये हाइड्रोजन गैस के बॉन्ड को क्या करते हैं, ब्रेक करते हैं और हमें हाइड्रोजन के एटम्स प्रोवाइड करते हैं विद इन दिस सॉल्यूशन। सो अब हमारे पास
हाइड्रोजन के पॉजिटिव आयंस भी मौजूद हैं और हाइड्रोजन के एटम्स भी मौजूद हैं। तो इस इलेक्ट्रोड के अंदर H पॉजिटिव और H में पोटेंशियल क्रिएट होगा, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह इस साइड पे जिंक 2 पॉजिटिव और जिंक के अंदर पोटेंशियल सेटअप हुआ है। नाउ हमारे पास हो सकता है कि H प्लस आयंस की टेंडेंसी हो कि ये एक इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करें और कन्वर्ट हो जाएं इनटू हाइड्रोजन, या हमारे पास हाइड्रोजन की टेंडेंसी ये होगी कि हमारे पास हाइड्रोजन का एटम एक इलेक्ट्रॉन को लूज़ करे और कन्वर्ट हो जाए इनटू H प्लस। नाउ हाइड्रोजन के बारे में इम्पॉर्टेंट बात यह है कि इसकी रिड्यूस और ऑक्सीडाइज होने की टेंडेंसी सेम है। तो जब हमारे पास इन दोनों रिएक्शंस की टेंडेंसी सेम है तो जो स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड का हमारे पास कंटेनर है उसके अंदर जो पोटेंशियल है दैट विल बी ज़ीरो, क्योंकि हमारे पास दोनों रिएक्शंस का जो कि ऑपोजिटली अकर कर रहे हैं दोनों का पोटेंशियल बराबर है। इस वजह से ओवरऑल स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड का जो पोटेंशियल है इट इज़ टेकन टू बी ज़ीरो। तो अब अगर हमारे पास हाइड्रोजन का पोटेंशियल ज़ीरो है तो अब अगर हम जिंक के इलेक्ट्रोड को या जिंक की कंपार्टमेंट को हाइड्रोजन स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड के साथ कंबाइन करेंगे तो इधर पोटेंशियल ज़ीरो है। तो अब वोल्ट मीटर पे जो रीडिंग आएगी दैट विल बी पोटेंशियल ऑफ जिंक, क्योंकि हमारे पास जिंक का पोटेंशियल कुछ ना कुछ है लेकिन हाइड्रोजन का पोटेंशियल ज़ीरो है। तो स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड एक ऐसा स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड है जिसका अपना पोटेंशियल ज़ीरो है, और अगर हमने किसी भी एलिमेंट का पोटेंशियल मेजर करना है तो हम उसकी कंपार्टमेंट को स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड के साथ ज्वाइन करेंगे तो हमें जो वोल्ट मीटर पे रीडिंग मिलेगी that will be the potential of this metal compartment. So standard hydrogen electrode को यूज़ किया जाता है to measure the potential of different types of electrodes. So ये हमारे पास एक standard electrode है जिसके साथ हम किसी भी metal के electrode को और उसकी solution को कपल करके फाइंड आउट कर सकते हैं उस मेटल का ऑक्सीडेशन या रिडक्शन पोटेंशियल। नाउ जब हम जिंक की कंपार्टमेंट को स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड के साथ कपल करेंगे तो हमारे पास जिंक की कंपार्टमेंट का जो सर्किट है वो कंप्लीट हो जाएगा और वोल्ट मीटर पे हमें रीडिंग मिल जाएगी। चूँकि हाइड्रोजन का अपना पोटेंशियल ज़ीरो है तो हमें जो वोल्ट मीटर पे रीडिंग मिलेगी वो जिंक का पोटेंशियल होगा। फॉर एग्जांपल अगर हम इस रिएक्शन की बात करें तो हमें वोल्ट मीटर पे रीडिंग मिलती है प्लस 0.76। सो इट मीन्स कि ये जो हमें पोटेंशियल देखने को मिल रहा है ये हमारे पास किसका पोटेंशियल है, ये जिंक का पोटेंशियल है। सो यूँ हम किसी भी एलिमेंट का पोटेंशियल मेजर कर सकते हैं बाय कपलिंग इट टू स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड। नाउ यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट बात कि जब हम दो इलेक्ट्रोड्स को कपल करते हैं तो उसमें से एक ऑक्सीडाइज होगा और एक रिड्यूस होगा। सो नाउ अगर हम स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड की बात करें तो इसका पोटेंशियल है ज़ीरो। तो अगर इसके साथ कपल करने में हमारे पास रीडिंग अगर प्लस में आ गई है तो जिंक की रीडिंग आई है प्लस में, सो इसका मतलब है कि हमारे पास जिंक ऑक्सीडाइज हुआ है और इसने हाइड्रोजन को क्या किया है, रिड्यूस किया है। तो हमारे पास ये जो पोटेंशियल आया है ये जिंक का ऑक्सीडेशन पोटेंशियल है। तो अगर जिंक का ऑक्सीडेशन पोटेंशियल प्लस 0.76 है तो इसका रिडक्शन पोटेंशियल होगा माइनस 0.76। तो जिसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल प्लस में हो उसका रिडक्शन पोटेंशियल उतना ही माइनस में होगा, या जिसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल माइनस में हो उसका रिडक्शन पोटेंशियल उतना ही पॉजिटिव में होगा। नाउ सपोज कि अगर हम हाइड्रोजन के साथ जिंक की बजाय कॉपर की कंपार्टमेंट को लगा देते हैं तो अब हमारे पास जब हाइड्रोजन के साथ कॉपर कपल होता है तो कॉपर का हमारे पास वोल्टेज पे रीडिंग आती है माइनस 0.34। इसका मतलब ये है कि हमारे पास जिंक का जो कॉपर का जो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल है वो माइनस में है और इसका जो रिडक्शन पोटेंशियल है वो हमारे पास क्या है, पॉजिटिव में। सो इसका रिडक्शन पोटेंशियल होगा प्लस 0.34। सो अब इससे हम अंदाज़ा क्या लगाएंगे। सो जिंक के केस में हमारे पास दो रिएक्शंस हैं। एक ये है कि जिंक 2+ आयंस दो इलेक्ट्रॉन्स लेकर कन्वर्ट हो सकता है इनटू जिंक मेटल, या जिंक मेटल क्या कर सकता है, अपने दो इलेक्ट्रॉन्स को लूज़ करके कन्वर्ट हो सकता है इनटू जिंक 2 पॉजिटिव आयन।
अब हमारे पास ये जो प्रोसेस है इसमें जिंक 2+ से 0 में जा रहा है, सो जिंक यहाँ पे क्या हो रहा है, रिड्यूस हो रहा है। जबकि इस रिएक्शन में जिंक 0 से 2+ में जा रहा है, सो यहाँ पे हमारे पास जिंक क्या हो रहा है, ऑक्सीडाइज हो रहा है। तो अगर हम इसकी वोल्ट मीटर की रीडिंग को देखें तो इसके ऑक्सीडेशन पोटेंशियल की वैल्यू है +0.76 और रिडक्शन पोटेंशियल की वैल्यू है -0.76। तो इसका मतलब है कि अगर हम जिंक को अपने ही आयंस के साथ कपल करेंगे तो हमारे पास इस रिएक्शन की टेंडेंसी ज़्यादा है जबकि इस रिएक्शन की टेंडेंसी कम है। तो जिंक हमारे पास इसकी टेंडेंसी है कि ये ज़्यादा ऑक्सीडाइज होने की टेंडेंसी रखता है। सिमिलरली अगर यही बात मैं कॉपर के लिए करूं तो कॉपर के लिए भी मेरे पास दो रिएक्शंस हैं कि हमारे पास कॉपर के 2+ आयंस या तो 2 इलेक्ट्रॉन्स एक्सेप्ट करके कन्वर्ट हो जाएंगे इनटू कॉपर मेटल, या तो कॉपर मेटल क्या करेगा, कॉपर 2+ आयंस में कन्वर्ट होगा और साथ में 2 इलेक्ट्रॉन्स क्या करेगा, लूज़ करेगा। सो कॉपर में भी 2 रिएक्शंस की पॉसिबिलिटी है। अब ये जो हमारे पास रिएक्शन है इसमें कॉपर जो है वो रिड्यूस हो रहा है 2+ से 0 पे। सो हमारे पास इस रिएक्शन का पोटेंशियल है +0.34, जबकि इस सेकंड रिएक्शन में कॉपर 0 से कन्वर्ट हो रहा है इनटू 2+, सो इसमें कॉपर ऑक्सीडाइज हो रहा है। लेकिन इस रिएक्शन की जो हमारे पास पोटेंशियल है दैट इज़ -0.34। तो इसका मतलब है कि जब हमारे पास कॉपर को हम डिप करेंगे कॉपर 2+ आयंस में तो हमारे पास कॉपर के रिड्यूस होने की टेंडेंसी ज़्यादा है जबकि ऑक्सीडाइज होने की टेंडेंसी कम है। सो नाउ इस थ्योरी को यूज़ करके हम किसी भी सेल का पोटेंशियल कैलकुलेट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अब अगर हमने जिंक को कपल कर दिया है विद कॉपर, सो अब हमारे पास इस सेल का वोल्टेज क्या होगा। सो अब हमें पता है कि जिंक का ऑक्सीडेशन पोटेंशियल है +0.76 जबकि कॉपर का ऑक्सीडेशन पोटेंशियल है -0.34। इसी तरह जिंक का रिडक्शन पोटेंशियल है -0.76 और कॉपर का रिडक्शन पोटेंशियल है +0.34। सो अब ये वैल्यूज़ देख के हमें ये आइडिया हो जाता है कि जिंक का चूँकि ऑक्सीडेशन पोटेंशियल पॉजिटिव है तो जिंक के कंपार्टमेंट में क्या होगा, ऑक्सीडेशन विल बी द मेजर रिएक्शन। सो जिंक के कंपार्टमेंट में मेजर रिएक्शन वो होगा जिसमें जिंक 2 इलेक्ट्रॉन्स लूज़ करके कन्वर्ट होगा इनटू जिंक पॉजिटिव आयंस। जबकि कॉपर के केस में अगर हम देखें तो कॉपर का रिडक्शन पोटेंशियल पॉजिटिव है, तो कॉपर वाले कंपार्टमेंट में क्या होगी, रिडक्शन होगी। तो अब क्या होगा कि हमारे पास जो कॉपर के 2+ आयंस हैं ये जिंक के छोड़े हुए 2 इलेक्ट्रॉन्स को एक्सेप्ट करेंगे और कन्वर्ट हो जाएंगे इनटू कॉपर मेटल। सो दिस रिएक्शन विल अकर। अब इस पूरे रिएक्शन का हमारे पास जो पोटेंशियल है वो किसके बराबर होगा। सो हमारे पास सेल वोल्टेज विल बी इक्वल टू ऑक्सीडेशन पोटेंशियल ऑफ एनोड यानी जिंक इन दिस केस प्लस रिडक्शन पोटेंशियल ऑफ कैथोड यानी कॉपर इन दिस केस। सो अब एनोड यानी जिंक का ऑक्सीडेशन पोटेंशियल है +0.76, सो दिस इज़ द वैल्यू, और रिडक्शन पोटेंशियल ऑफ कैथोड यानी कॉपर का है 0.34। तो टोटल जब ये रिएक्शन कंबाइन होगा तो हमारे पास सेल की वोल्टेज प्रोड्यूस होगी 1.10 वोल्ट्स। तो अगर हम इस वोल्ट मीटर पे देखेंगे तो वोल्ट मीटर पे हमें रीडिंग मिलेगी इस रिएक्शन की 1.10 वोल्ट्स, दैट विल बी पॉजिटिव। नाउ इसी तरह हम एक और एग्जांपल लेते हैं। हमने मैग्नीशियम की कंपार्टमेंट ली जिसमें मैग्नीशियम का मेटल है और 1 मोलर मैग्नीशियम के किसी भी सॉल्ट की सोल्यूशन है, लाइक 1 मोलर मैग्नीशियम सल्फेट हम ले लेते हैं। उसको हम कपल करते हैं कॉपर इलेक्ट्रोड के साथ जिसमें 1 मोलर कॉपर सल्फेट पड़ा है। सो अब हमारे पास क्या होगा, तो अगर हम इसके मैग्नीशियम के ऑक्सीडेशन पोटेंशियल की बात करें जिसमें मैग्नीशियम मेटल फॉर्म से 2+ में कन्वर्ट होता है, सो इसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल हमारे पास आ जाता है +2.38। जबकि मैग्नीशियम के अगर हम रिडक्शन पोटेंशियल की बात करें तो इसका रिडक्शन पोटेंशियल है -2.38।
अगर हम कॉपर की बात करें तो इसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल है -0.34, जबकि हमारे पास कॉपर का रिडक्शन पोटेंशियल है +0.34। तो अब चूंकि मैग्नीशियम का ऑक्सीडेशन पोटेंशियल पॉजिटिव है तो मैग्नीशियम के कंपार्टमेंट में क्या होगी, ऑक्सीडेशन होगी। और मैग्नीशियम के कंपार्टमेंट में जो मेजर रिएक्शन होगा वो ये होगा जिसमें मैग्नीशियम का न्यूट्रल मेटल कन्वर्ट होगा इनटू Mg2+ एंड 2 इलेक्ट्रॉन्स विल बी लॉस्ट। जबकि कॉपर का रिडक्शन पोटेंशियल पॉजिटिव है तो कॉपर के कंपार्टमेंट में हमारे पास मेजर रिएक्शन जो होगा वो रिडक्शन होगा, जिसमें कॉपर के सॉल्ट के 2+ आयंस जो हैं वो 2 इलेक्ट्रॉन्स जो कि मैग्नीशियम ने दिए हैं, जो ट्रेवल करके आए हैं थ्रू दिस वायर, ये हमारे पास पहुंचेंगे कॉपर के पास और कॉपर के आयंस इसको एक्सेप्ट करके कॉपर मेटल में कन्वर्ट हो जाएंगे। सो अगर हम ओवरऑल सेल की वोल्टेज देखें तो हमारे पास सेल की वोल्टेज है ऑक्सीडेशन पोटेंशियल ऑफ एनोड प्लस रिडक्शन पोटेंशियल ऑफ कैथोड। सो हमारे पास एनोड है मैग्नीशियम, तो इसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल है 2.38, जबकि रिडक्शन किस पे होगी, कॉपर कंपार्टमेंट में, तो ये कैथोड है, इसका रिडक्शन पोटेंशियल है 0.34। सो अब हमारे पास ओवरऑल जो रिएक्शन का वोल्टेज या सेल का वोल्टेज बनेगा दैट विल बी इक्वल टू 2.72 वोल्ट्स। सो अब हमें वोल्ट मीटर पे जो रीडिंग मिलेगी दैट विल बी इक्वल टू 2.72 वोल्ट्स। So this is all about this lecture. Thank you.